हेलो दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग का फ़ोन से किसी के साथ सेटिंग करते हो, जैसे व्हाट्सएप में हो या फिर फेसबुक, इंस्टाग्राम, किसी से भी आप मैसेज से करते हो तो आपको थोड़ा अलग स्टाइल में करना चाहते हो, टाइपिंग करना चाहते हो तो कैसे करोगे, बहुत ही सिंपल है। तो आप लोगों को दिखा देती हूँ कैसे करना है। तो पहले आपको व्हाट्सएप में जाके दिखा देती हूँ। ये हर वेबसाइट में मतलब हर ऐप में काम करेगी। ये जहाँ से भी आप मैसेज से करोगे तो आपको वो हो जाएगा। मतलब ये आपका कीबोर्ड होता है, इसलिए आप जहाँ पर भी मैसेज से करोगे तो ऐसे होता है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मैं हाई लिख देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो आउटलाइन, तो ऐसे हाई भेज देता हूँ। ऐसे देखिए हाई ऐसा गया, और उसके बाद हेलो लिख देता हूँ। और यहाँ पर देखिए नॉर्मल, यहाँ पर देखिए थोड़ा अलग अलग स्टाइल में दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए अभी आप भेज सकते हैं। यहाँ पर देखिए हेलो कर देता हूँ। देखिए सेंड हो गया, अलग तरीके से सेंड हो गया। वहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन ऐसे दिया हुआ है, आप ऐसे भेज सकते हो। तो ऐसे कैसे करता है, यहाँ पर देखिए मैं इंस्टाग्राम में जाकर भी आप लोगों को दिखे देते हो, बहुत अच्छा से काम करते हैं। आप मैसेज भी कर सकते हो हर किसी से। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप किसी को भी मैसेज से कर सकते हो इसी तरीके से। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर आप मैसेज करते हो हाय, उसके बाद कुछ भी मैसेज से करते हो, यहाँ पर देखिए इतना सारा ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है। आप ऐसे मैसेज से कर सकते हो, इसी तरीके से कर सकते हो मैसेज। तो इसे करते कैसे, तो चलो ये आप लोगों को बता दूँ कैसे करना है। तो आपको होम स्क्रीन में आ जाना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद तो यहाँ पर आपको सर्च बार में जाना है। जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च कर देना है फ़ॉन्ट्स। और देखिए FONT फ़ॉन्ट से लिख देना है, उसका तो सर्च कर देना है। और यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे ऐप दिया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने डाउनलोड किया है ये वाला ऐप है। यहाँ पर देख सकते हो ये जो ऐप है, तो इसे आप डाउनलोड कर लेना। और यहाँ पर देखिए इंस्टॉल कर लेना। तो यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ, इंस्टॉल कर चुका हूँ। तो यहाँ पर आपको कुछ परमिशन मांगता है, तो वो सब आपको परमिशन दे देना है। गेट स्टार्ट कर देता हूँ। और यहाँ पर देखिए बर्थडे सेलेक्ट करने को बोल रहा है, तो कुछ भी बर्थडे मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। तो आपको बर्थडे सेलेक्ट कर देना। थोड़ा यहाँ पर लोडिंग होगी, उसके बाद यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आ जाएगी, थोड़ा टाइम लग रहा है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर काट कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको होम स्क्रीन में आ जाना है। यहाँ पर आपको कीबोर्ड को ऑन कर लेना है, मतलब आपको किसी के मैसेज करके चेक कर लेना है। यहाँ पर देखिए हुआ नहीं, यहाँ पर आपको फिर से आ जाना है। यहाँ पर देखिए स्विच टू फ़ॉन्ट, तो इसे आपको ऑन कर देना होगा। इसे यहाँ पर आपको फ़ॉन्ट्स पर रख देना है। तो यहाँ पर एटा आ गया है, तो एटा मुझे नहीं दिखना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पर ऑन कर लेना है। तो आपको एटा देखना होगा, उसके बाद आप अनलॉक कर पाओगे। एक बार ही आपको एटा देखना होगा। यहाँ पर देखिए गेट टू द ऐप फास्ट कंप्लीट द, तो यहाँ पर आपको लेट्स गो पर क्लिक करके आपको एक दो वो ऐड देख लेना है। जो जो ऐड दिखना होता है देख लेना, और फिर से यहाँ पर बैक करके आपको यहाँ पर आ जाना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए वॉच वीडियो टू अनलॉक, ये लास्ट वीडियो है। ये अगर आप देखोगे तो उसके बाद तो ये अनलॉक हो जाएगी, और आप ऐसे अच्छा से मैसेज से कर पाओगे, जैसे मैंने करके आप लोगों को दिखाया है ऐसे आप कर पाओगे। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।